बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ ये कहवा, जो कि कोल्ड कफ़ वग़ैरह के लिए, डाइजेशन के लिए, मेटाबॉलिज़्म तेज़ करने के लिए, इम्यून सिस्टम बूस्ट करने के लिए बहुत ही यूज़ किया जाता है। ये बहुत ही मज़ेदार होता है। मज़ेदार होने के साथ साथ इसके फ़वाइद भी बहुत हैं। अब आगे सर्दियाँ आने वाली हैं, इसकी आपको बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है। चलें इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक पैन में 5 कप ऑफ वाटर यानी 5 कप पानी उबालने रख दिया है और इसमें 1 इंच का टुकड़ा अदरक काट के डाल दिया है। अदरक के जैसे कि आपको पता है डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, तो हम इसके अंदर ज़रूर ऐड करेंगे। मज़ीद इंग्रेडिएंट इसके अंदर 2 स्टिक ऑफ सिनेमन यानी 2 इंच के टुकड़े जो है हम इसके अंदर दालचीनी के डाल रहे हैं, 2 इलायची यानी ग्रीन कार्डेमन और 1 टीस्पून हम इसमें फेनल सीड यानी सौंफ का ऐड कर रहे हैं। ये सब बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ें हैं जो सर्दियों में आपको बुरे असरात से बचाएगी, जो कि आपके हेल्थ पे पड़ती हैं। तो हम इसको 10 मिनट्स पकाएंगे बॉयल आने तक, और बॉयल आने के बाद यहाँ देखें हम इसको इस तरह थोड़ी देर पकने देंगे। फिर इसके अंदर कुछ हम मिंट लीव्स यानी पुदीने के पत्ते डालेंगे। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर 5 मिनट पकाने के बाद मैंने इसको 1 कप में डाल दिया है। अब इसमें और इंग्रेडिएंट जाएंगे। आप चाहें तो इसमें हनी डाल के भी पी सकते हैं, पर मैं यहाँ पर इसमें ग्रीन टी डाल रही हूँ। एक्चुअली हनी मुझे सूट नहीं करती, दैट्स वाई मैं इसके अंदर यहाँ पर ये ग्रीन टी यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो मोरिंगा लीव्स भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप पीते हैं। इसके अंदर मैं लीमू डालूँगी, फ्यू ड्रॉप्स। अब ये रेडी है, इसको हम सर्व कर देंगे। इसको नीम गर्म पीना होता है। आप मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।